अच्छी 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 अच्छी। अब्दुल गनी भाई, तुमने इतनी बार चीखा पर तुमने एक बार भी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा। पर क्यों अब्बी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह क्यों बोलता? भाई छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह बोलते हैं। चलो अब्बू बताएंगे तुमको। अब्बू गनी को बताएं कि अल्हम्दुलिल्लाह छींक आने पर क्यों बोलते हैं। गनी, मैं तुम्हें बताता हूँ सबसे पहले कि छींक आने से क्या होता है। जब हमारी नाक में डस्ट पार्टिकल्स या फिर एलर्जी आ जाती है तब हमें छींक आती है और हमारा दिल एक हार्ट बीट स्किप कर देता है। कुछ सेकंड्स के लिए हमारी पूरी बॉडी एकदम से शट डाउन हो जाती है। सही की एक हदीस है जिसमें सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, छींक आने पर तुरंत अल्हम्दुलिल्लाह कहें, मतलब सब तारीफें अल्लाह के लिए। सामने वाले हर मुसलमान को या रहमकल्लाह बोलना चाहिए, जिसका मतलब है अल्लाह तुम पर रहम करे। समझे मेरे बच्चों? हाँ अब्बू, हम समझ गए। अच्छी, अल्हम्दुलिल्लाह या रहमकल्लाह।